आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मंगल के रोज एक बयान में कहा पाकिस्तान बाहमी एहतराम और पर अमन परमन बकायी के नजरिया का पाबंद है और अब वक्त आ गया है कि हर तरफ रुख करें आर्मी चीफ की ये बयान जो नई दिल्ली की तरफ इशारा करते दिखाई देते हैं वो भारत के खिलाफ उनकी सख्त गैरसनी के बरक्स थे खास तौर पर उसके बाद जब 2019 में पुलवामा बम धमाके के बाद पाकिस्तान के मकबूजा कश्मीर में दहशत गर्दी के तरबती कैंपों पर नई दिल्ली ने फजाई हमले किए और बाद में जम्मू और कश्मीर की खसूस हैसियत को ख़त्म कर दिया फौज की तरफ से जारी एक बयान के मुताबिक जनरल बाजवा ने एक फौजी तकरीब में कहा पाकिस्तान और भारत को जम्मू और कश्मीर के देरीना मसले को भी जम्मू और कश्मीर के अवाम की अमन के मुताबिक वक़ार और परम तरीके से हल करना चाहिए और इस इंसानी लंबे को अपने मनत अनजाम तक पहुँचाना चाहिए नई दिल्ली ने आर्मी चीफ के बयान पर अभी तक कोई रद्द ज़ाहिर नहीं किया है इंसदाद दहशत गर्दी के एक अहदेदार ने कहा कि यह फैसला करना बहुत जल्द होगा कि जनरल बाजवा ने अपना मौकफ बदला है उन्होंने कहा हमें यह जानने की जरूरत होगी कि यह बस एक बार किए जाने वाले तबसरे हैं या मुमकिन तब्दीली के दीगर आसार भी हैं